घने जंगल में एक बहुत बड़ा और ताकतवर शेर रहता था। उसका नाम था राजा। पूरे जंगल के जानवर उससे डरते थे। जब भी वह दहाड़ता, जंगल कांप उठता। लेकिन राजा के दिल में एक बात का दुख था। उसका कोई दोस्त नहीं था। एक दिन दोपहर के समय राजा नदी के किनारे आराम कर रहा था। तभी एक छोटी सी चिड़िया उड़ते उड़ते उसके पास आकर बैठ गई। उसका नाम था चिंकी। चिंकी बोली, शेर राजा, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? राजा हैरान होकर बोला, तुम मुझसे डरती नहीं? चिंकी मुस्कुराकर बोली, डर क्यों? अगर दिल अच्छा हो तो कोई भी बुरा नहीं होता। यह बात सुनकर राजा बहुत खुश हुआ। धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हो गई। अब चिंकी रोज शेर के पास आती, उससे बातें करती और गाने सुनाती। एक दिन जंगल में बहुत तेज तूफान आया। पेड़ हिलने लगे, बिजली चमकने लगी। सारे जानवर डरकर अपने घरों में छिप गए। लेकिन चिंकी का छोटा सा घोंसला टूट गया। तेज हवा के कारण उसका बच्चा पेड़ से नीचे गिर गया। चिंकी जोर जोर से रोने लगी, कोई मेरे बच्चे को बचाओ। उसी समय राजा वहां पहुंचा। उसने तुरंत अपने बड़े पंजों से बच्चे को धीरे से उठाया और सुरक्षित जगह पर रख दिया। चिंकी खुशी से रो पड़ी। धन्यवाद राजा, आपने मेरे बच्चे की जान बचा ली। राजा मुस्कुराया और बोला, दोस्ती का मतलब ही एक दूसरे की मदद करना होता है। कुछ दिनों बाद जंगल में शिकारी आ गए। उन्होंने शेर राजा को पकड़ने के लिए बड़ा जाल बिछाया। राजा गलती से उस जाल में फंस गया। उसने बहुत कोशिश की, लेकिन बाहर नहीं निकल पाया। वह जोर से दहाड़ा, बचाओ। चिंकी ने अपने दोस्त की आवाज सुन ली। वह तुरंत उड़कर वहां पहुंची। उसने देखा कि राजा जाल में फंसा हुआ है। चिंकी ने बिना देर किए अपने सभी पक्षी दोस्तों को बुलाया। सभी चिड़िया मिलकर जाल को चोंच से काटने लगीं। काफी मेहनत के बाद जाल टूट गया और राजा आजाद हो गया। राजा की आंखों में आंसू आ गए। आज तुमने मेरी जान बचाई चिंकी। चिंकी हंसकर बोली, दोस्ती में छोटा बड़ा नहीं होता। उस दिन के बाद पूरे जंगल में उनकी दोस्ती की मिसाल दी जाने लगी और जंगल के सभी जानवर समझ गए कि सच्चा दोस्त वही होता है जो मुश्किल समय में साथ दे। सीख है, दोस्ती ताकत से नहीं, दिल से होती है।